Hello students, this is your accounts class. This is the second video lecture of the most important topic, that is oversubscription and forfeiture of share. In first part of this topic, we have done the forfeiture of share issued at par. Okay, now today we will do that when share are issued at premium. That is in your book question, example is there, that is 78 number, maybe in your book is any one of the number. A Limited invited applications for issue 1 lakh shares. Okay, this is the question. So company ne invite ki applications for the 1 lakh at the rate of rupees 11 each. Okay, at a premium. 1 rupees is premium and application received by the company is 1,60,000. Okay, then company has made the allotment in 3 categories. To the 90,000 applicant, company issue 40,000 shares. To the 50,000 applicant, 40,000 shares were allotted. And to the 20,000 applicant, company allotted in full 20,000 shares. Okay, now count the total application is 140 and 20, 160, and allotted share is 1 lakh. Okay, you should check this thing. Then what this is the distribution of share on application 3 rupees, on allotment 3 rupees, including premium. Premium is already including in this, that 1 rupee premium and 2 rupee of share capital. On first call 3 rupees and then final call balance. Then see how much balance is here. Full value of share is rupees 11. 9 company has called up, remaining 2 rupees company will call with the final call. Okay, clear? Now see, after that information is given that excess money used in application company transferred to the allotment and calls in advance. Company allotment may be used karti hai and calls in advance may be used karti hai. See one thing student, if it is mentioned clearly in the question that extra money will be utilized for calls in advance, then only you will transfer the extra money in calls in advance. Otherwise, you will refund the extra money after adjusting the extra money into allotment. Allotment mein adjust karne ke baad, jo extra money bach jayegi, that you will transfer to the bank account. Use wapis kar degi company. Okay, but in this question, it's mentioned that company will use the extra money for the allotment and as well as for the calls. Okay. Rishabh, a shareholder who applied for 1500 shares. Shareholder hai jisne 1500 shares ke liye apply kiya tha and belong to the category 2nd. Wo is category se belong hai. Uske paas 1500 shares uske applied the. Did not pay the allotment first call and final call. Usne allotment first call and final call nahi pay ki is person ne, not paid. Okay, another shareholder Sudha who applied for the 1800 share and belong to the category first. Ye bhi iske bhi applied diye hue hain aapko ki usne applied kiya tha 1800 shares ke liye. Did not pay the first and final call. Usne first aur final call nahi pay ki second shareholder ne. Okay, all the shares of Risha and Sudha were forfeited and were subsequently reissued at 7 per share fully paid up. Theek hai, after final call company ne in dono ke shares forfeit kar liye, fir unko reissue kar diya at rupees 7 per share fully paid up. Fully paid means 10 ka shares 7 mein company ne issue ke, it means 3 rupees of a discount on the reissue. Okay, and person is SC general entries in the books of A Limited. Open calls in arrear and calls in advance account. Dekho, hame calls in advance account already jo hai hum use karte hain, hum open karte hain, but in some question for the not paid money it's optional that we can open the calls in arrear account or without opening calls in arrear account. Okay, but in this question it's clear mentioned that you should open the calls in arrear account. It means
जो नॉट पेड मनी है, अगर कोई शेयर होल्डर कोई इंस्टॉलमेंट्स की पेमेंट नहीं करता है, दैट मनी विल ट्रांसफर टू द कॉल्स इन एरियर अकाउंट. ओके, एज आई हैव टोल्ड यू देयर इज टू मेथड टू यूज द नॉट पेड मनी, बाय ओपनिंग द कॉल्स इन एरियर और विदाउट ओपनिंग कॉल्स इन एरियर अकाउंट. ओके, फॉर एग्जाम्पल इफ एनी शेयर होल्डर डजंट पे द कंपनी ने अलॉटमेंट की मनी मंगवाई 2 lakh rupees, then entry will be passed share allotment account debit to share capital 2 lakh rupees. If any shareholder whose due allotment is 10,000, वो 10,000 pay नहीं करता है, then we can pass the entry bank account debit to share allotment 1,90,000. This is the first way. And second way, bank account debit 1,90,000, calls in area account debit 10,000 to share allotment 2 lakh. So this is the two way to record the not paid money by the shareholder, by opening the calls in arrear or without opening the calls in arrear account. Okay, but in this question it's mentioned that you have to open the calls in arrear account. Okay, then we will open and we have to pass the journal entries. So start the journal entry. This is the information, this thing you will write before the question. Jaise maine likha hai aap likhoge, after that you will start the journal entries. Okay, first journal entry is bank account debit to share application account company has received 1,60,000 application and application money is rupees 3, then total money is 4,80,000. Okay, I'm skipping the narration because of the space. Second journal entry, share application account debit. This is a very important journal entry. Second journal entry, share application account debit to share capital. Normally ये journal entry pass करते हैं हम, but if it's over subscription, then extra money we will transfer to the share allotment account. और अगर उसके बाद और भी मनी बच जाए, दैट वी विल ट्रांसफर टू द कॉल्स इन एडवांस, दैट वी विल सी कि अगर बचती है या नहीं बचती है. द टोटल मनी इज 4,80,000. इट्स कंफर्म दैट हियर वी विल राइट 4,80,000. एंड इन शेयर कैपिटल द एक्चुअल मनी दैट वाज ऑफ एप्लीकेशन, 1 lakh कंपनी ने एप्लीकेशन मांगी थी एंड 3 rupees पर शेयर, सो एक्चुअल मनी ऑफ एप्लीकेशन वॉज 3 lakh, दैट वी विल ट्रांसफर टू द शेयर कैपिटल. कंपनी ने जितने शेयर्स अलॉट किए हैं, कंपनी हैज अलॉटेड 1 lakh शेयर्स एंड दैट 1 lakh शेयर्स एप्लीकेशन मनी वी विल ट्रांसफर टू द शेयर कैपिटल अकाउंट इन एवरी क्वेश्चन. ओके, देन एक्स्ट्रा मनी, सी हाउ मेनी शेयर्स आर देयर, 50,000 एक्स्ट्रा एप्लीकेशन आर देयर. तो एक्स्ट्रा मनी, फॉर द एक्स्ट्रा मनी यू विल मेक वन टेबल हेयर. एप्लीकेशन को कंपनी ने 40,000 शेयर्स अलॉट किए हैं, तो इनकी एक्स्ट्रा मनी कितनी है, 50,000 एप्लीकेशंस हैं पर शेयर 3 rupees, सो 1,50,000 इज एक्स्ट्रा मनी ऑफ द फर्स्ट कैटेगरी. दीज 1,50,000 कंपनी विल यूज फॉर द अलॉटमेंट एंड कॉल्स. अलॉटमेंट के बाद अगर बचती है, देन वी विल ट्रांसफर टू द कॉल. तो अलॉटमेंट की मनी, देन हाउ मच मनी इज ड्यू विद दिस कैटेगरी ऑफ अलॉटमेंट. कंपनी ने उनको 40,000 शेयर्स अलॉट किए हैं, देन अलॉटमेंट मनी इज पर शेयर 3 rupees. सो टोटल अलॉटमेंट मनी ऑफ दिस कैटेगरी 40,000 मल्टीप्लाई बाय 3, 1,20,000 कंपनी यूज फॉर अलॉटमेंट एंड रिमेनिंग 30,000 that we will transfer to the calls in advance. This is the utilization of extra money of first category. Now see the second category, that extra money of, you can write here first category. Now second category extra money is 50,000 minus 40,000, 10,000 application. Per share application is 3. So 30,000 is extra money. This we will use in the allotment
अगर अलॉटमेंट के बाद बचे देन कॉल्स इन एडवांस। तो कंपनी ने उससे अलॉटमेंट की मनी कितनी लेनी है, 40,000 मल्टीप्लाई बाय 3, बिकॉज कंपनी हैज अलॉटेड टू देम 40,000 शेयर्स एंड पर शेयर अलॉटमेंट इज 3, 1,20,000 ड्यू ऑफ अलॉटमेंट मनी, बट द एक्स्ट्रा मनी इज 30,000, सो वी कैन यूज दीज एक्स्ट्रा मनी इन टू द अलॉटमेंट। सो इन अलॉटमेंट वी हैव यूज 1,20,000 प्लस 30,000, दिस 1,50,000 फर्स्ट कैटेगरी के शेयर होल्डर के 1,20,000 एंड सेकेंड कैटेगरी के शेयर होल्डर के 30,000, टोटल 1,50,000 विल ट्रांसफर टू द शेयर अलॉटमेंट अकाउंट एंड 30,000 यूज्ड इन कॉल्स इन एडवांस। फर्स्ट कॉल में यूज करना है, सो फॉर दैट वी विल यूज द अकाउंट कॉल्स इन एडवांस अकाउंट। ओके, आई थिंक ऑल ऑफ यू हैव क्लियर दिस पॉइंट, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जर्नल एंट्री। सो 30,000 दैट वी हैव यूज्ड इन द फर्स्ट कॉल दैट वी विल ट्रांसफर टू द कॉल्स इन एडवांस अकाउंट। इज इट क्लियर? बस अगर यहाँ तक आपका क्वेश्चन आपका क्लियर है, ये जर्नल एंट्री आपकी सही हो जाती है, देन रिमेनिंग पोर्शन ऑफ द क्वेश्चन इज सेम इन एवरी क्वेश्चन। ओके, नाउ आफ्टर दैट व्हाट इज द थर्ड एंट्री, कंपनी अलॉटमेंट की मनी कॉल करेगी, शेयर अलॉटमेंट अकाउंट डेबिट टू शेयर कैपिटल एंड टू सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व, प्रीमियम की मनी भी कॉल करनी है, पर शेयर अलॉटमेंट इज 3, टोटल शेयर्स कंपनी ने 1,00,000 अलॉट किए हैं, देन 3,00,000 इज द टोटल अलॉटमेंट मनी, आउट ऑफ दिस 2,00,000 इज शेयर कैपिटल एंड 1,00,000 ऑफ सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट। ओके, नाउ नेक्स्ट जर्नल एंट्री इज बैंक अकाउंट डेबिट, 1 पर्सन जो है वो हमें अलॉटमेंट की मनी नहीं दे रहा है, दिस पर्सन हु हैज अप्लाइड फॉर 1,500 शेयर्स, फॉर दैट कॉल्स इन एरियर अकाउंट डेबिट, बिकॉज इन दिस क्वेश्चन वी हैव टू ओपन द कॉल्स इन एरियर, बैंक अकाउंट डेबिट कॉल्स इन एरियर अकाउंट डेबिट टू शेयर अलॉटमेंट। सी, कंपनी हैज called up money for the allotment rupees 3,00,000. Out of these 3,00,000, 1,50,000 is already received by the company. Now how much money will be received by the company in this entry? 3,00,000 minus 1,50,000, company को 1,50,000 receive होती अगर सभी shareholder payment कर देते तो, but one shareholder who has applied for 1,500 shares from the second category not paid the allotment first call and final call money. तो second category की extra money जो है वो हमने use की थी only for the allotment. तो extra money अगर allotment में use हुई है तो हमने उससे allotment की total money जो है वो कम लेनी है, तो वो कितनी कम लेनी है उसके लिए हमें एक प्रोसेस करनी पड़ेगी, दैट वी हैव डन इन द फर्स्ट वीडियो लेक्चर आल्सो। सो व्हाट इज द प्रोसेस, कि उस पर्सन के जो अप्लाइड शेयर थे दैट वाज 1,500, उसने 1,500 शेयर्स के लिए अप्लाई किया था, सेकंड स्टेप में हम उसके अलॉटेड शेयर्स निकालेंगे, अलॉटेड शेयर्स ऑफ दैट पर्सन अलॉटेड निकालने हैं, तो इस कैटेगरी के अलॉटेड शेयर्स आपने टोटल नहीं देखने हैं, इफ कैटेगरी वाइज क्वेश्चन इज गिवन देन यू विल राइट द अप्लाइड एंड अलॉटेड शेयर ऑफ ओनली दैट पर्टिकुलर कैटेगरी, अगर हमने अलॉटेड निकालने हैं देन टोटल अलॉटेड को हम ऊपर रखेंगे, अलॉटेड टोटल अलॉटेड डिवाइडेड बाय टोटल अप्लाइड of that particular category from which that shareholder belong. उस shareholder के applied shares कितने हैं? 1,500 multiply by 1,500, तो हमारे पास allotted shares आ जाएंगे, that was
1200. इट मीन्स उस पर्सन ने अप्लाई किया था 1500 शेयर्स के लिए, कंपनी ने उसको अलॉट किए 1200 शेयर्स. ओके, गॉट इट? नाउ एक्स्ट्रा मनी इस पर्सन के कितनी है, शेयर होल्डर की कितनी है? अप्लाइड माइनस अलॉटेड, 1500 माइनस 1200, 300 मल्टीप्लाई बाय एप्लीकेशन मनी, 900 रुपीज जो है वो इसके एक्स्ट्रा है दैट कंपनी हैज यूज्ड इन अलॉटमेंट. इट मीन्स इस पर्सन के 900 रुपीज अलॉटमेंट के रिसीव हो चुके हैं कंपनी को. तो उसकी अलॉटमेंट की मनी बनती कितनी थी, कितनी मनी लेनी थी, टोटल कितनी मनी लेनी थी कंपनी ने उससे? कंपनी ने उसको 1200 शेयर्स अलॉट किए थे और पर शेयर अलॉटमेंट मनी इज 3. सो ड्यू ऑफ अलॉटमेंट मनी दैट इज 3600. जो उसको ड्यू की गई थी अलॉटमेंट की मनी दैट इज 3600, जिसमें से 900 जो है ऑलरेडी एडजस्टेड विद द एक्स्ट्रा मनी. सो नॉट पेड मनी ऑफ अलॉटमेंट, उस पर्सन की जो अलॉटमेंट की मनी नॉट पेड है दैट हाउ मच? 3600 माइनस 900 दैट इज 2700 उस पर्सन ने देनी थी अलॉटमेंट के टाइम, जो कि उसने नहीं दी. ओके, सो दिस इज द कॉज इन एरियर ऑफ अलॉटमेंट दैट वी विल राइट हियर. कंपनी को टोटल मनी रिसीव होनी थी 1,50,000, बिकॉज 150 इज ऑलरेडी रिसीव्ड एडजस्टेड विद द एक्स्ट्रा मनी, एंड 2,700 जो एक शेयर होल्डर ने देनी थी वो उसने नहीं दी. देन 150 माइनस 2,700 इट विल कम 1,47,300. दिस मनी विल बी रिसीव्ड एट द टाइम ऑफ अलॉटमेंट. गॉट इट? ओके, नाउ कंटिन्यू द नेक्स्ट जर्नल एंट्री. शेयर फर्स्ट कॉल अकाउंट डेबिट टू शेयर कैपिटल. फर्स्ट कॉल पर शेयर 3. अभी कंपनी ने फॉरफिट नहीं किए, उसने अलॉटमेंट नहीं दी, फर्स्ट कॉल नहीं दी, फाइनल कॉल नहीं दी. आफ्टर फाइनल कॉल कंपनी हैज फॉरफिटेड दी शेयर्स. ओके, तो कंपनी अभी फर्स्ट कॉल मंगवाएगी सभी शेयर होल्डर से, दैट इज 3 लाख. ओके, नाउ बैंक अकाउंट डेबिट फर्स्ट कॉल की मनी भी दो शेयर होल्डर नहीं दे रहे हैं, 1800 अप्लाइड और 1500 अप्लाइड. सो कॉल्स इन एरिया विल बी देयर, कॉल्स इन एरिया अकाउंट डेबिट, एंड दैट कॉल्स इन एडवांस जो हमें ऑलरेडी रिसीव हो चुका है ऑफ द फर्स्ट कैटेगरी का, हमें कॉल की मनी रिसीव हो चुकी है, दैट विल बी डेबिट इन द एंट्री ऑफ रिसीव. अब कॉल्स इन एडवांस खत्म हो जाएगा, दैट कॉल्स इन एडवांस वी विल यूज एट द टाइम ऑफ फर्स्ट कॉल. ओके, सो कॉल्स इन एडवांस जो है वो खत्म होगा, सो वी विल डेबिट द कॉल्स इन एडवांस टू शेयर फर्स्ट कॉल. ध्यान से समझो इसकी एक एक अमाउंट को, कि टोटल फर्स्ट कॉल की कंपनी ने 3 लाख रुपीज मंगवाए थे. सो हेयर इफ वी विल यूज द कॉल्स इन एरियर अकाउंट, तो शेयर फर्स्ट कॉल जितने से डेबिट होता है विद द सेम अमाउंट वी विल क्रेडिट द शेयर फर्स्ट कॉल इन द एंट्री ऑफ रिसीव. ओके, ठीक है, 3 लाख हमें रिसीव होना था, बट जो कॉल्स इन एडवांस है जो हमें ऑलरेडी रिसीव हो चुका है दैट इज 30,000. ओके, दैट वी विल डेबिट. ओके, now how much money will come in bank account and how much money will calls in arrear.
अब हमें 3 लाख में से 30,000 अगर हम माइनस करें तो हमें 2,70,000 मनी रिसीव होनी थी फर्स्ट कॉल की, बट इन दोनों शेयर होल्डर्स ने फर्स्ट कॉल की मनी नहीं दी। तो इन दोनों शेयर होल्डर्स ने फर्स्ट कॉल की कितनी मनी देनी थी, दैट वी विल कैलकुलेट। सी हाउ वी विल कैलकुलेट दिस मनी। ये जो 1500 जो सेकंड कैटेगरी है, ये जो 1500 शेयर्स के लिए अप्लाई किए थे, इस पर्सन ने हमें अलॉटमेंट, फर्स्ट कॉल और फाइनल कॉल तीनों की मनी नहीं दी। अलॉटमेंट की हमने उससे लेनी थी 2700, ठीक है, ओके, बिकॉज उसकी 900 ऑलरेडी एडजस्ट हो चुकी थी, बट हमने उससे फर्स्ट कॉल की तो पूरी मनी लेनी है। कंपनी अलॉटेड टू दैट पर्सन 1200 शेयर्स, ओके, तो 1200 मल्टीप्लाई बाय 300 ही हैज टू पे द फर्स्ट कॉल मनी रुपीज 3600 ऑन द 1200 शेयर्स। कंपनी ने उसको 1200 शेयर्स अलॉट किए थे, दैट वी हैव कैलकुलेटेड हियर, ओके, तो उससे फर्स्ट कॉल की कितनी मनी लेनी थी, 3600। तो एक तो ये 3600 कंपनी को रिसीव नहीं हुए, प्लस एक पर्सन जो फर्स्ट कैटेगरी से बिलोंग करता था, उसके पास 1800 शेयर्स अप्लाइड थे, ही हैज नॉट पेड फर्स्ट कॉल एंड फाइनल कॉल, उसने फर्स्ट कॉल और फाइनल कॉल की मनी नहीं दी, ठीक है। तो उससे हमने फर्स्ट कॉल की कितनी मनी लेनी थी, दैट वी विल कैलकुलेट बाय द सेम प्रोसेस। टू टाइम वी हैव टू डू प्रोसेस इन दिस क्वेश्चन, एंड दिस क्वेश्चन सेम एज केम इन द एग्जाम ऑफ 2018 फाइनल एग्जाम, ओके, सो यू शुड डू टू मच प्रैक्टिस ऑफ दिस टॉपिक, ओके। तो निकालो सेम प्रोसेस, उस पर्सन के अप्लाइड शेयर्स कितने हैं, दैट इज 1800। सेकेंड स्टेप, अलॉटेड शेयर्स, अलॉटेड है, टोटल अलॉटेड इज 40,000, अप्लाइड इज 90,000, मल्टीप्लाई बाय अप्लाइड ऑफ दिस पर्सन, दैट इज 800, कंपनी ने उसको अलॉट किए 800, दैट एक्स्ट्रा मनी ऑफ दैट शेयर होल्डर 1800 माइनस 800, अप्लाइड माइनस अलॉटेड 1000, मल्टीप्लाई बाय एप्लीकेशन मनी 3000, तो उस पर्सन की एक्स्ट्रा मनी थी 3000, दैट कंपनी विल यूज इन अलॉटमेंट एंड कॉल्स इन एडवांस, क्योंकि फर्स्ट कैटेगरी की एक्स्ट्रा मनी जो है वो कंपनी ने अलॉटमेंट और फर्स्ट कॉल दोनों में यूज की है, ठीक है। तो फर्स्ट कॉल इसकी अलॉटमेंट में एक्स्ट्रा मनी, एडजस्ट इन अलॉटमेंट, उसकी अलॉटमेंट में हमने कितनी मनी लेनी थी, उसको अलॉटेड शेयर्स कितने थे 800, उसकी अलॉटमेंट की मनी 3 पर शेयर, तो 2400 हमने अलॉटमेंट में एडजस्ट किए, एंड एडजस्टमेंट इन फर्स्ट कॉल एक्स्ट्रा मनी टोटल थी 3000, 2400 वी हैव एडजस्टेड इन अलॉटमेंट, एंड रिमेनिंग 600 दैट adjusted in calls in advance, it means first call ki uske 600 rupees that already company has received by adjusting the extra money, to uski first call ki money due kitni thi, total first call money due, allotted shares us person ke 800 hai, first call ki money hai 3 per share, to total company ne us person se 2400 रुपीज लेने थे फर्स्ट कॉल के, 600 एडजस्टेड, सो नॉट पेड मनी ऑफ फर्स्ट कॉल, फर्स्ट कॉल की उसने हमें कितनी मनी नहीं दी, 2400 माइनस 600, 1800 रुपीज उस पर्सन ने फर्स्ट कॉल के देने थे, दैट ही हैज नॉट पेड। So this is the causing error of
सेकेंड शेयर होल्डर। ओके, तो 3600 फर्स्ट शेयर होल्डर ने नहीं पे किए एंड 1800 जो है वो सेकेंड शेयर होल्डर ने नहीं पे किए। ओके, तो 3600 प्लस 1800, ओके, तो टोटल हाउ मच 5400, दैट इज कॉल्स इन एरियर। अंडरस्टैंड? ओके, सो यू हैव टू डू दिस प्रोसेस टू फाइंड आउट द नॉट रिसीव्ड मनी ऑफ फर्स्ट कॉल। ओके, उस पर्सन के अप्लाइड थे 1800, कंपनी ने उसको अलॉट किए 800 शेयर्स, एक्स्ट्रा मनी ऑफ दैट पर्सन वाज अप्लाइड माइनस अलॉटेड मल्टीप्लाई बाय एप्लीकेशन मनी, तो 3000 उसके एक्स्ट्रा थे दैट कंपनी हैज यूज्ड इन अलॉटमेंट एंड एज वेल एज इन फर्स्ट कॉल। तो अलॉटमेंट में उससे लेने थे 800 शेयर्स, कंपनी ने उसको अलॉट किए थे एंड अलॉटमेंट इज 3 पर शेयर, तो कंपनी ने उससे 2400 रुपीज अलॉटमेंट के लेने थे। ओके, सो आफ्टर दैट 600 स्टिल रिमेनिंग फॉर द यूज इन कॉल्स इन एडवांस दैट कंपनी हैज ट्रांसफर टू द कॉल्स इन एडवांस। ओके, नाउ कंपनी ड्यू द फर्स्ट कॉल मनी टू दैट पर्सन इज 2400, 800 शेयर्स दिए गए थे उसको, 3 पर शेयर के अकॉर्डिंग कंपनी हैज ड्यू 2400 ऑफ फर्स्ट कॉल, बट ही हैजंट पेड, बट 600 वाज एक्स्ट्रा मनी दैट ऑलरेडी एडजस्टेड इन कॉल्स इन एडवांस, नाउ ही हैज टू पे 1800 रुपीज फॉर फर्स्ट कॉल, बट दैट हैज नॉट बीन पेड बाय दैट शेयर होल्डर, दैट वी विल पुट इन द कॉल्स इन एरियर अकाउंट। ओके, सो डिफरेंस वी विल पुट इन द कंपनी को 270,000 रिसीव होने थे बट उसमें से 5400 रिसीव नहीं हुए। नाउ कंपनी 270 में से 5400 माइनस कर दो, यू विल 264,600 विल राइट इन द बैंक अकाउंट। ओके, इज इट ओके? ओके, अब कंपनी ने क्या किया, फाइनल कॉल मंगवाई, देन आई शुड रब दिस थिंग। We need calls in area, na? That's why I haven't rubbed this entry. Now company will call the final call, share final call account debit to share capital per share to total share is 1 lakh, then 2 lakh. Next entry is bank account debit. फाइनल कॉल भी कुछ शेयर होल्डर नहीं दे रहे, फॉर दैट वी विल यूज द कॉल्स इन एरियर अकाउंट डेबिट टू शेयर फाइनल कॉल। इन फाइनल कॉल 2 लाख, सी हाउ मच मनी इज नॉट रिसीव्ड बाय द फाइनल कॉल। फाइनल कॉल की तो कोई एक्स्ट्रा मनी हमने एडजस्ट नहीं की फाइनल कॉल में, दैट 30,000 एक्स्ट्रा थी जो हमारे पास, दैट वी हैव यूज्ड इन द फर्स्ट कॉल। अब फाइनल कॉल की हमें पूरी मनी लेनी है, इस पर्सन के अलॉटेड शेयर्स थे 800 और इस पर्सन के अलॉटेड शेयर्स थे जो हमने वहां निकाले थे, दैट इज हाउ मच इट वाज 1200। ओके, आई हैव रब दैट ना, सो 1200 शेयर्स इस पर्सन के पास थे, 800 शेयर इस पर्सन के पास थे, तो टोटल 2000 शेयर्स ने हमें फाइनल कॉल की पेमेंट नहीं की। सो हाउ मच मनी हैज नॉट रिसीव्ड, दैट इज 4000 ऑफ द 2000 शेयर्स। ओके, सो डिफरेंस 2 लाख में से 4000 माइनस करेंगे, दैट मनी 1,96,000 रिसीव्ड बाय द कंपनी एट द टाइम ऑफ फाइनल कॉल। ओके, अब कंपनी ने क्या किया, दीज 2000 शेयर्स फॉरफिटेड बाय द कंपनी। ओके, तो बेटर है कि आप इन दोनों की जो फॉरफिचर की एंट्री है वो अलग अलग करें। ओके, तो पहले हम फॉरफिट की एंट्री इन 800 शेयर्स की करेंगे, तो इसकी फॉरफिचर की एंट्री शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट
टू शेयर फॉरफिचर, पहले हम 800 शेयर्स की कर रहे हैं, दोनों की साथ साथ करनी है, जिसकी मर्जी आप पहले कर सकते हो. ओके, सो 800 शेयर्स की हम कर रहे हैं, तो शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट टू शेयर फॉरफिचर. सी, 800 शेयर्स ने हमें फर्स्ट कॉल और फाइनल कॉल की पेमेंट नहीं की थी, सो दैट नॉट पेड मनी वी हैव ट्रांसफर टू द कॉल्स इन एरियर. सो हेयर वी विल राइट टू कॉल्स इन एरियर, नॉट टू द शेयर फर्स्ट कॉल और टू फाइनल कॉल, बिकॉज नॉट पेड मनी वी हैव यूज, वी हैव ट्रांसफर टू द कॉल्स इन एरियर. सो इन द एंट्री ऑफ फॉरफिचर वी विल क्रेडिट द कॉल्स इन एरियर अकाउंट. ओके, तो कंपनी ने उससे कितनी मनी कॉल की थी, 800 शेयर्स फुली कॉल्ड अप, 8000 कंपनी ने उससे मंगवा ली थी. शेयर आर इशूड एट प्रीमियम, बट प्रीमियम हैज रिसीव्ड ऑन दी शेयर्स. 800 शेयर्स ने सिर्फ हमें फर्स्ट कॉल और फाइनल कॉल की पेमेंट नहीं की, प्रीमियम की पेमेंट कर दी है. वी विल नॉट डेबिट द सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट. ओके, तो इस पर्सन ने हमें कॉल्स इन एरियर जो है वो फर्स्ट कॉल का था इस पर्सन का, दैट इज 1800. ठीक है, यही था ना 800 शेयर्स का, 1800 उसने हमें फर्स्ट कॉल का था कॉल्स इन एरियर, एंड फाइनल कॉल का उसका कॉल्स इन एरियर था 800 मल्टीप्लाई बाय 2. 2 पर शेयर थी फाइनल कॉल 1600. ओके, सो कॉल्स इन एरियर इज 3400. आउट ऑफ 8000 दैट पर्सन हैज नॉट पेड 3400 रुपीज, देन हाउ मच मनी दैट हैज रिसीव्ड, 8000 माइनस 3400 इट्स 4600 दैट विल बी ट्रांसफर टू द शेयर फॉरफिचर अकाउंट. ओके, अब हम सेकंड की एंट्री पास करेंगे, शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट इस पर्सन ने हमें प्रीमियम की पेमेंट भी नहीं की थी. ओके, सो वी विल डेबिट द सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट. अलॉटमेंट नहीं पे की थी तो प्रीमियम भी पे नहीं किया था. टू शेयर फॉरफिचर एंड टू कॉल्स इन एरियर, ये 1200 शेयर की फॉरफिचर की एंट्री है. कंपनी हैज कॉल्ड अप टोटल 12000 रुपीस. ठीक है, एंड उसकी जो अलॉटमेंट की नॉट पेड मनी थी दैट इज 2700. हम कॉल्स इन एरियर निकाल लेंगे, उसका अलॉटमेंट का कॉल्स इन एरियर था 2700, फर्स्ट कॉल का उसका कॉल्स इन एरियर था दैट इज 3600, और फाइनल कॉल का उसका कॉल्स इन एरियर था दैट इज 1200 शेयर मल्टीप्लाई बाय 2400. ओके, उसने हमें फर्स्ट कॉल फाइनल अलॉटमेंट फर्स्ट कॉल और फाइनल कॉल तीनों पेमेंट नहीं की, सो वी विल ऐड द कॉल्स इन एरियर ऑफ ऑल दीज थ्री इंस्टॉलमेंट्स, दैट टोटल वी विल गेट दैट 8700. ठीक है, 8700 उस पर्सन ने नहीं दिए थे हमें, तो उसका सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व नॉट पेड प्रीमियम दैट वाज 1 पर शेयर 1200 शेयर फॉरफिट कर रहे हैं, दैट प्रीमियम इज 1 पर शेयर, सो 1200 रुपीस, दैट डिफरेंस वी विल पुट इन द शेयर फॉरफिचर. डेबिट टोटल 13200 एंड क्रेडिट इज 8700, सो डिफरेंस दैट वी विल 4500 वी विल ट्रांसफर टू द शेयर फॉरफिचर अकाउंट. इज इट ओके? ओके, सो दीज टू एंट्री विल बी पास फॉर द शेयर फॉरफिचर ऑफ 2000 shares. Now after that, company reissue all the shares. Company ने ये 2000 के 2000 shares जो हैं वो reissue कर दिए at 7 paid up at
at 7 fully paid up. It was na, I think 7 fully paid up. So bank account debit, share forfeiture account debit to share capital. This is entry for the reissue of share. 7 per issue ki, 3 per share is discount, and in share capital total 10 rupees. How many shares? 2000 shares. So multiply by 2000, 14,000, 6,000 and 20,000. After that, last journal entry, that share forfeiture account debit to capital reserve. In here, share forfeiture is 4,600. And in this forfeiture is 4,500. Total forfeiture is 9,100. Okay? And company has used the forfeiture 6,000. So remaining 3,100, that balance of forfeiture will transfer to the capital reserve. Okay, most typical question. See this video 2 times, then solve the question yourself. उसको खुद अपने आप सॉल्व करोगे दो बार वीडियो देखने के बाद, then it will be easy for you. Okay, so to practice of these type of questions, solve at least 5 questions of these type when share are issued at premium. And extra money transfer to the cause in advance. Okay, do practice. It will be very easy for you. Best of luck. Thank you. Have a nice day.